भीलवाड़ा जिले में बदलते मौसम का असर खेतों में लहरा रही फसल पर भी देखने को मिल रहा है, जिसके चलते इन दिनों फसलों में अब रोग लगना शुरू हो गए हैं। वहीं भीलवाड़ा जिले में काला सोना कही जाने वाली अफीम की फसल में भी कई रोग लग रहे हैं, जिसके चलते किसानों के चेहरों पर चिंता की लकीरें छाई हुई है। मौसम के हिसाब से अति संवेदनशील अफीम की फसल में तापड़िया रोग, पीला रोग, जिसके चलते अफीम के पत्तों में पीलापन आ रहा है। वहीं फसल में काली मस्सी रोग आने से पौधों के पत्ते नीचे से पीले पड़ रहे हैं। इससे डोडो की बढ़त रुक गई है। वहीं भीलवाड़ा जिले भर में कुछ जगहों पर तो डोडो के चीरा लगाना शुरू कर दिया है, तो वहीं आगामी दिनों में डोडो पर चीरा लगाया जाएगा। मगर फसलों में रोग लगने से उन्हें अब उत्पादन की चिंता सता रही है। आप ये फसल देख रहे हैं अफीम की, इसके अंदर बेमौसम बारिश होने की वजह से किसानों को बहुत मायूसी होने लगी है, क्योंकि इसके अंदर कापड़िया रोग, पीला रोग और इनके पत्ते पीले पड़ना और पत्ते सूखना एक प्रक्रिया बन गई है इसकी, जिससे आने वाले दिनों में अफीम की उत्पादन में बहुत नुकसान होने की संभावना है। और किसानों को इस वर्ष हो सकता है सरकार का औसत जो आकलन है वो किसान पूरा करने में भी असमर्थ रहे। अगर कोई किसान इस वर्ष सरकार का औसत आंकड़ा पूरा नहीं कर पाएगा तो उसके ऊपर तलवार लटकी हुई है। उसको आने वाले दिनों में उसको सीपीएस पद्धति के ऊपर पट्टे जारी होंगे। इसलिए किसानों को बहुत ज़्यादा एक चिंता का विषय बन गया है। और सरकार से अब हम मांग करेंगे कि इस वर्ष बेमौसम बारिश, बहुत जगह पर ओलावृष्टि होने की वजह से बहुत किसानों के अफीम के डोडे टूट गए, बहुत किसानों की फसल टूट गई। उनके ऊपर सरकार को विचार करना चाहिए व किसानों को राहत देना चाहिए। बद्रीलाल तेली, जिलाध्यक्ष भारतीय किसान संघ, जिला भीलवाड़ा।